हेलो। तो हाँ, क्या राम हुआ? भैया जी। राम राम। भैया जी बहुत खांसी, बहुत वो रखा है, जुकाम। थप्पड़ खा मेरे से। हाँ। थप्पड़ खा लो मेरे से। सही बात है भैया जी। और क्या? अब थप्पड़ खाने वाले काम करोगे। अब ऐसा है, घर में अदरक है, हाँ है भैया जी। लहसुन है। लहसुन खाती हो? नहीं। तो लहसुन क्यों नहीं खाती? क्या भैया जी? ऐसा है, अदरक ले लो, अजवाइन ले लो और गुड़ ले लो। अदरक, अजवाइन और गुड़। गुड़। इसको चबा चबा के खाओ और पीछे से गुनगुना पानी पियो। 3-4 बार कर लो, एक 1.5 घंटे में। 1-1.5 घंटे में 3-4 बार खा लो? हाँ, अदरक गुड़ अजवाइन चबा चबा के खाओ और पानी पी लो गुनगुना। अदरक, अजवाइन। ठीक है भैया जी। ठीक है। और 2 चम्मच मेथी पाउडर। मेथी पाउडर है? मेथी पाउडर? हाँ। हाँ है भैया जी। 2 चम्मच मेथी पाउडर 1 गिलास दूध में खूब बढ़िया सा उबाल लो, खूब बढ़िया से पका लो। हाँ जी। और उसमें आधा चम्मच घी मिला के पी जाना। घी और गुड़ मिला के। अच्छा। घी और गुड़ मिला के पी लेना, अभी सारी की सारी थकावट वगैरह सब दूर हो जाएगा। ये दोनों चीजें करके भी बता। अभी एक साथ ही कर लूँ क्या भैया जी? तो हाँ, तो अदरक खाने के बाद तुम अगर अदरक खाने के लिए बोल दिया तो खाना नहीं खाओगे? नहीं खाऊंगी भैया जी। तो बस ये तो ये भी मेथी का दूध तो खाना जैसा हो गया। अच्छा। हाँ, मतलब ठीक है पहले भैया जी। अदरक गुड़ अजवाइन चबा चबा के खा लो, पानी पी लो। नहीं तो ये चबा के खाने के बाद मेथी वाला दूध पी लो। लेकिन मेथी वाले ठीक है दूध में भैया। घी जरूर मिलाना, आधा चम्मच। नमस्कार, आज मैं आप सबके साथ मेरा अनुभव शेयर करना चाहती हूँ। कल मुझे खांसी, बुखार, बदन दर्द बहुत ज़्यादा हो रखा था। फिर मैंने भैया जी से बात की, उन्होंने मुझे 2 उपाय करने को कहा। एक अजवाइन, गुड़, अदरक तीनों मिलाकर अच्छे से चबाकर खा लो और दूसरा मेथी का दूध बनाकर पी लो। 1 गिलास दूध में 1 चम्मच मेथी, 1 चम्मच घी को अच्छे से पकाकर व गुड़ मिलाकर पी लो। मेथी का दूध बनाकर जैसे ही मैंने लिया, उससे पहले मैं उठ ही नहीं पा रही थी। दूध पीने के बाद एक बार में इतनी एनर्जी आई कि मैंने उठ के काम करना शुरू किया। दोबारा लिया तो आज मुझे इतना रिलीफ फील हो रहा है, ऐसा लग रहा है जो मैं कल उठ ही नहीं पा रही थी, बोल ही नहीं पा रही थी, आज मैं सब कर पा रही हूँ। दूध ने तो जैसे जादू का काम किया हो। धन्यवाद भैया जी, आपका जितना धन्यवाद करूं मैं उतना कम है। स्वस्थ भारत, समृद्ध भारत। अभियान या ये बातें या ये ज्ञान सतत निरंतर चलता रहे, इसके लिए आपकी मेरी एक छोटी सी कोई एक एडजस्टमेंट हो जाए तो बहुत अच्छा। मैं ये चाहता हूं कि जो कुछ मैंने सीखा वो आप सीख लो।